जय जगन्नाथ समस्त को मो यूट्यूब चैनल को समस्त को स्वागत जनाऊँगी। आज चिकेन बिरयानी मु नहीं आसी चलतु गोटे नुआ प्रोसेस रे अलग प्रोसेस रे चिकेन बिरयानी केमती तैयारी हुए चलतु स्टार्ट करिबा। प्रथमे पियाज को भाजिबे। एठी प्रेशर कुकर आलू को सिझेची हलदी आ लुण देकी तापरे ये पियाज टमाटो धनिया पत्र आ लंका को मु ग्राइंड कर देइची। पियाज देखंतु एमिति टाइप रो भाजी की रखिबे आपण। एबे कढ़ारे खाली कढ़ारे जो बाटी थिबा मसला को दे देली। तापरे मु अदा पेस्ट को देली। तापरे मु किछि लुण स्वाद अनुसार तापरे मु एठी धनिया पाउडर दउची। धनिया पाउडर टिके अधिक देबे। तापरे मु एठी गलमरीच पाउडर देली। गलमरीच पाउडर परे एटा मु जीरा पाउडर देली। जीरा पाउडर परे एटा मु लंका गुंड किछि लंका गुंड स्वाद अनुसार दे देबे। तापरे मु एठी गरम मसला किछि दे देली। तापरे एबे एटा होउछि घरे माने निजे तैयारी करिथिबा चिकन मसला। तापरे सरिषा तेल को देकी सिजा हेथिबा आलू को एबे तेल रे भलो भाबरे फ्राई करिवे। देखंतु ता कलर भी बहुत भलो आसीची। एबे जो मु गोटा मसला आ किछि सुखला मसला सरिषा तेल ताको भलो भाबरे आपण माने गोळेई देबे। तापरे जतक आपण आनिथिबे चिकेन केजीए बा आधा केजी ता अनुसार आपण माने सब देकी मसला सहित बहुत भलो भाबरे प्रथमे फेंटिबे। तापरे एटा को एबे हमें हाई फ्लेम रे बहुत भलो भाबरे कषा करिबा। देखंतु तापरे किछि दही को मु भलो भाबरे फेंटी के मु देई देली चिकेन कषा ऊपर। एबे याको मु भलो भाबरे फेंटीबी। फेंटिला पर आपण माने देखि पारुथिबे केते सुंदर डेलिशियस देखा जाउछि। आपण माने भी थरे एई टाइप रो बिरयानी केबे ट्राई करंतु बहुत सुंदर लागिबो। एबे हमर चिकेन कसाबा बिरयानी पई चिकेन ग्रेवी हेई गला। एबे चलंतु स्टार्ट करिबा बिरयानी भात तैयारी करिबा पई। बिरयानी भात पई जहा सब एठी मु गोटे गोटे करी मु आपण मानकु देखौची कोन कोन सब मिसेईची। आपण माने भी एमिति सब जिंस टिके टिके छोटा छोटा काटी की मिसेइबे। आउ भात देखिबे आपण मानकर बहुत सुंदर लागिबो। आउ भात को रोसई करिबा पूर्वरु चावल को आधा घंटा पूर्वरु बतरेई की रखिथिबे।